हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। पिछले वीडियो में पढ़े थे आपने वोवेल साउंड ऑफ आई। आज पढ़ेंगे वोवेल साउंड ऑफ ओ। ठीक है ना। आप देखिए, ओ आपने पहले भी अल्फाबेट पढ़े हैं ना, उसी के आधार पर देखिए इसका साउंड को आपको इसमें भी पहचानना है। वोवेल साउंड ऑफ ओ। ओ का क्या है, ओ ही है यहाँ पर साउंड ओ। हिंदी में भी अल्फाबेट है, वर्णमाला है, उसमें भी ओ है। ठीक है ना। तो ओ वोवेल साउंड ऑफ ओ। ओ का साउंड भी ओ है यहाँ पर। रीड द वर्ड्स लाउडली विद वोवेल साउंड ऑफ ओ। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ओ और डी मिला देते हैं तो क्या हो जाता है, ओड हो जाता है। क्या हो जाता है, ओ ड। वैसे तो ऑड पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ स्टार्टअप है तो इसमें शुरू में जब पढ़ते हैं तो बच्चों को, छोटे बच्चों को ये समझना जरूरी है। ठीक है ना। तो ओड हो गया। ठीक है ना। इसको ओ जी, तो इसको क्या पढ़ेंगे, ओ ग। ऑग पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, ऑग। ओ टी क्या हो जाएगा, ओ ऑट। ओ और क्या है, वा। ओ वाह, तो क्या हो जाएगा, ओ वाह, ऑग। ऑग हो जाएगा ये। ओके। इसका ओ पी तो हो जाएगा इसका ओ पे। ओपी मिला देंगे, क्या हो जाएगा, ऑप। ओ एक्स। इसको कस पढ़ा पढ़ा था आपने अल्फाबेट में, तो यह हो जाएगा ओ कस, ऑक्स। ओके, इतना क्लियर। ठीक है बच्चों। अब देखिए, ओ है यहाँ पर। ओ में हमने क्या जोड़ा, पा जोड़ दिया। ओ ड ओड हो गया। ऑड में हमने जोड़ दिया पा, तो क्या हो जाएगा, गॉड। ऑड में गा जोड़ा तो क्या हो जाएगा, गॉड। ऑड में ना जोड़ा तो क्या हो गया, नॉड। ऑड में टा जोड़ा तो क्या हो गया, टॉड। ऑड में रा जोड़ा तो क्या हो जाएगा, रॉड। ऑड में सा जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, शॉर्ट। ठीक है। इस तरीके से छोटे छोटे वर्ड से हम वोवेल साउंड को पढ़ते हैं और वर्ड्स बनाते हैं। ठीक है ना। ओ जी। अब इसमें देखिए ओ जी। ओ जी को क्या है, ऑग। ऑग। ऑग में हमने ड जोड़ दिया तो क्या हो गया, डॉग। ज जोड़ दिया तो क्या हो गया, जॉग। हा जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, हॉग। ऑग में हा जोड़ दिया तो हो जाएगा फॉग। ओजी में बा जोड़ दिया तो हो जाएगा बॉग। ला जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, लॉग। ओटी ऑट। अब ऑट में क्या जोड़ना है, हा जोड़ना, तो क्या हो जाएगा, हॉट। पा जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, पॉट। ऑट में गा जोड़ दिया तो हो जाएगा गॉट। ना जोड़ दिया तो हो जाएगा नॉट। ऑट में डा जोड़ दिया हो जाएगा डॉट। ऑट में का जोड़ दिया तो हो जाएगा कॉट। क्लियर, समझ में आया सभी को। ओके। अब देखते हैं आओ। अब यहाँ पर क्या है, आओ। वाह जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा, वाओ। ना जोड़ दिया नाओ। हा जोड़ दिया हाओ।
का जोड़ दिया काओ, ला जोड़ दिया तो लाओ, रा जोड़ दिया तो राओ, रॉ। ओके, ये ओ वाले आपके वोवेल साउंड्स है, ओ वाले वोवेल साउंड्स है। इसको अब देखिए ओपी, तो क्या हो जाएगा ओप। तो हमने सी को का भी पढ़ते सा भी पढ़ते, लेकिन यहाँ पर क्या पढ़ेंगे का पढ़ेंगे। तो का ऑफ, ऑफ में क्या जोड़ा का जोड़ दिया, तो क्या हो गया कॉप। ऑफ में टा जोड़ दिया तो हो गया टॉप। ऑफ में हा जोड़ दिया हो जाएगा हॉप। ऑफ में पा जोड़ दिया हो जाएगा आपका पॉप। माँ जोड़ दिया तो हो जाएगा मॉप। ओके, और ऑफ में ला जोड़ दिया हो जाएगा आपका लॉ। ओके, इस तरीके से भी आपको इसको पढ़ना है और लर्न करना है। पिछला जितना भी आपको बताया गया है वो आपको अच्छे से लर्न करना है, तभी आप आगे का अच्छे से लर्न कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। अब देखिए ऑक्स, आपको एक्स का आपको बताया था ना, हाँ कश, कश बताया था ना अल्फाबेट में उस, तो ओ और कश मिला क्या हो गया ऑक्स हो गया, ठीक है ना। ऑक्स में हमने जोड़ दिया बा, तो हो जाएगा बॉक्स। ऑक्स में पा जोड़ दिया तो क्या हो जाएगा पॉक्स। फा जोड़ दिया तो हो जाएगा फॉक्स। माँ जोड़ दिया तो हो जाएगा मॉक्स। ला जोड़ दिया हो जाएगा लॉक्स, और का जोड़ दिया तो हो जाएगा कॉक्स। इस तरीके से सभी गाइस, इस तरीके से आपको पढ़ना है और इसको लर्न भी करना है। तो एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं। पांच जोड़ा तो क्या हो गया गॉड, गॉड, नॉड, डॉड, रॉड, शॉड, डॉग, जॉग, हॉग, फॉग, बॉग, लॉग। ऑट वाले हैं, हाथ जोड़ा तो हो जाएगा हॉट, पॉट, गॉट, नॉट, डॉट, कॉट। ऑफ वाले बाओ, नाओ, हाओ, काओ, लाओ, राओ। ऑफ वाले पढ़ते हैं ऑफ, कॉप, टॉप, हॉप, पॉप, मॉप, लॉक, ऑक्स। ऑक्स वाली पढ़ेंगे तो इसमें आप बी जोड़ा तो क्या हो गया बॉक्स, पॉक्स, फॉक्स, मॉक्स, लॉक्स, कॉक्स। इस तरीके से बच्चों सभी गाइस इस तरीके से आपको पढ़ना है और इसको अच्छे से नोट डाउन भी करना है, लिखना है, बार बार पढ़ना है और आप बड़े आसानी से सीख जाएंगे। ठीक है, इंग्लिश को रीडिंग करना। आज का इतना ही, सभी को बाय बाय, थैंक यू।